الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا قالوا ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون جن حضرات کو مجبوری ہے اور وہ اٹھنا چاہتے ہیں تو ابھی اٹھ جائیں, 10-15 منٹ بات ہوگی, بیچ میں نہ اٹھیے گا. اور کسی کو مجبوری ہے اٹھنا چاہے تو اٹھ جائے. ایمانی بھائیوں, جیسا یہاں جلسوں کا بے ترتیب نظام ہے اور کچھ عجیب سی مشق ہے, بہت بیان سنائے جاتے ہیں, تو یقینی طور پر آپ حضرات نے بھی صبح سے بہت بیان سنے ہوں گے. اب آپ کا ذہن بھی تھکا ہوا ہے. حضرت مولانا مفتی شبیر صاحب نے زوردار انداز سے بیان فرمایا تو تھوڑی بہت نیند آپ کی غائب ہوئی. میں تو بیمار آدمی ہوں اور ہوں بھی بن بلایا, اتفاق سے آیا تھا آپ کے شہر میں, پتہ چلا یہاں پروگرام ہے تو میں نے سوچا میں بھی حاضر ہو جاتا ہوں. تو اس لیے آپ بھی تھکے ہوئے, میں بھی تھکا ہوا, بہت مختصر سے وقت میں کوشش کریں گے دو چار باتیں اگر آپ کے دماغ میں جگہ بچ گئی ہو یاد کرنے کے لیے, ورنہ صبح سے اب تک سن رہے ہیں تو اتنی کہاں جگہ بچی ہوگی. لیکن ہمارے یہاں جموں میں ایک محاورہ ہے کہ رنگ وہ ہے جو لاسٹ میں چڑھے. کئی کلر چڑھاتے رہتے ہیں لوگ, تو دیکھا ہم نے جو آخر میں کلر چڑھتا ہے وہ وہی رہتا ہے. اور ہمارا کوئی ساتھی ناراض نہ ہو جائے, ہم نے یہ مدرسے میں بھی تجربہ کیا. ہم نے دیکھا ہمارے بہت سارے بچے کانونٹ اسکولوں میں پڑھتے ہیں, عیسائیوں کے یہاں, سکھوں کے یہاں, ہمارے ہندو کے یہاں, دوسرے حضرات کے یہاں مشنری اسکولوں میں پڑھتے ہیں, اس کے باوجود پھر آخر میں جو مدرسے میں آتے ہیں ان پر مدرسے کا رنگ چڑھتا ہے. اس کے مقابلے میں ہم نے دیکھا جو لوگ بچے شروع میں ہمارے پاس آئے, اس کے بعد پھر دوسرے اسکولوں میں گئے, ہماری ہزار کوشش کے باوجود ان کے اوپر وہی رنگ چڑھا جو لاسٹ کا تھا. بہت سارے لوگوں کو حیرانگی ہوتی ہے, جی آپ کا بچہ ہے پہچانا نہیں جا رہا ہے. تو میں کہتا ہوں کہ بھائی اب جو کلر چڑھا ہوا ہے تو جہاں آدمی لاسٹ کلر چڑھاتا ہے باقی تو نیچے دب جاتے ہیں, تو لاسٹ والا کلر ہی نظر آتا ہے. تو اس لیے آخری بات ہے, یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کو باقی ساری باتیں بھول جائیں اور یہی یاد رہے, اور گھر میں آپ پہنچیں اور گھر والے پوچھیں کہ بھائی کیا یاد کر کے لائیں, تو آپ کہیں کہ ہاں ایک لمبی لسٹ تھی مولویوں کی اور تو کچھ یاد نہیں رہا, البتہ ایک آخری بات تھی وہ ہمیں لاسٹ میں یاد رہ گئی. میں نے چند مختلف مقامات سے قرآن پاک کی آیات آپ کو سنائی ہیں. پہلے میں اس ذہن سے آیا تھا کہ اپنی موت یاد دلاؤں گا اپنے آپ کو, آپ کو موت یاد دلاؤں گا, اور میں کہوں گا کہ سورج ڈھلنے والا ہے اور شام ہونے والی ہے اور نہیں معلوم کس کا سورج کب ڈھل جائے, اس لیے اس کی تیاری کریں اور جہاں جا رہے ہیں وہاں کے لیے کچھ سامان جمع کریں, ایسا نہ ہو کہ اندھیرے میں ہی چھلانگ مارے ہم قبر کے کھڈے میں اور وہاں ہمارے پاس روشنی بھی نہ ہو. پھر قیامت کے دن اٹھیں اور کچھ لوگوں کو روشنی ملے اور کچھ لوگ ان کے پیچھے دوڑیں اور وہ کہیں انظرونا نقتبس من نورکم, بھائی رکو تمہاری روشنی سے کچھ فائدہ اٹھائیں گے.
تو جن کے پاس لائٹ ہو وہ کہیں قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا, واپس پلٹو جہاں سے روشنی مل رہی ہے. ان کا مقصد یہ تھا کہ روشنی تو دنیا سے ملتی تھی, وہاں سے لے کر آتے, وہاں سے تم لائے نہیں, یہاں سے ملے گی نہیں. اور یہ بیچارے واپس پلٹے کہ شاید جہاں سے ان کو ٹارچ ملی ہے وہاں سے ہم کو بھی کوئی ٹارچ مل جائے. فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورِ لَهُ باب, اچانک ایک دیوار کھڑی ہو گئی ان کے اور ان کے بیچ میں, وہ اندر کو چلے گئے یہ باہر کو رہ گئے. انہوں نے کہا أَلَمْ نَكُنْ مَعَكُمْ, بھائی کیا دنیا میں ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے؟ ہم بھی تو کلمہ پڑھتے تھے, ہم بھی نعرے شعرے لگایا کرتے تھے, تو آپ کیسے اندر چلے گئے اور ہم باہر رہ گئے, اور دیوار بھی کیسی ہے؟ فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورِ لَهُ باب, بَاطِنُهُ فِيهِ الرَّحْمَةُ وَظَاهِرُهُ مِنْ قِبَلِهِ الْعَذَابُ, وہ دیوار کھڑی ہو گئی جس کے اندر جنت کی رحمتیں ہیں اور باہر جہنم کی ہوائیں چل رہی ہیں, اور جہنم کی آگ میں انسانوں کو جھلسایا جا رہا ہے. أَلَمْ نَكُنْ مَعَكُمْ, کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے؟ قَالُوا بَلَى, ہاں تھے تم, وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ, مگر تم نے چار کام کیے. سب سے پہلے اپنے آپ کو فتنوں میں ڈالا, ایمان پر یقین پختہ نہیں تھا. ایمان والوں کی مجلس ملتی تھی, ایمان والے بن جاتے تھے, نیکوں کی مجلس میں گئے نیک بن گئے, بدماشوں کے ہاں پہنچے بدماش بن گئے. سارے دیکھے کہ مولوی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ بھی پجامہ شجامہ لگا کر آ گیا, اور دیکھا کہ سارے ویسے لوگ ہیں تو اتار کر کے اس نے اسلام کو اپنی جیب میں ڈال لیا. وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ, اور تم انتظار کرتے رہے. یہ تربص کیا ہے؟ یہ انتظار کرنا کہ کون سی پارٹی غالب آئے گی. تو جو پارٹی غالب آتی ہوئی نظر آئی اس کے ساتھ ہو گئے. دینداروں کی پارٹی غالب آ رہی تھی, ان کے ساتھ ہو گئے. بے دینوں کو دیکھا غالب آتے ہوئے, ان کے ساتھ ہو گئے. وَرْتَبْتُمْ, اور تمہیں شک رہا, آخرت پر پختہ یقین نہیں تھا, قبر کا یقین نہیں تھا, محشر کا یقین نہیں تھا, جنت اور جہنم کا یقین نہیں تھا. اگر تمہیں یقین ہوتا تو جس طرح تمہاری زندگی تھی اس طرح نہ گزرتی. وَرْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ, اور تم کو امیدوں نے دھوکے میں ڈالا. یہ امیدیں کہ کوئی بات نہیں, وہ غفور الرحیم ہے, وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا, بہت زیادہ محبت کرنے والا ہے, کوئی بات نہیں, ہم اگر بڑے بڑے گناہ کرتے رہیں گے اور گندے کام کرتے رہیں گے اور وہی کرتے کرتے ہم کو موت آ جائے گی, نہ ہماری صورت بدلے گی نہ سیرت بدلے گی, مگر پھر بھی ہم کو جنت مل جائے گی. وَرْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ, یہاں تک کہ اللہ کا وعدہ آ گیا, موت کا جھٹکا لگا. اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما وفی الآخرۃ عذاب شدید ومغفرۃ من اللہ ورضوان وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. اب یہاں آ کر پتہ چلا, بچپن بھی دھوکا تھا, جوانی بھی دھوکا تھی, بڑھاپا بھی دھوکا تھا, عہدہ بھی دھوکا تھا, مال اور دولت بھی دھوکا تھا, بیوی بچوں کا تعلق بھی دھوکا تھا, کوئی ساتھ نہ آیا ہمارے. وہ کیا ہوا؟ وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ, اور وہ بڑا دھوکے باز شیطان, اس نے ہم کو بڑے دھوکے میں ڈالا, اس نے تم کو دھوکے میں رکھا, اس لیے اب بیچ میں دیوار کھڑی ہو گئی, تم باہر رہ گئے جہنم کی طرف, حالانکہ کلمہ پڑھا تھا انہوں نے بھی اور ایمان والوں کے ساتھ چلتے پھرتے تھے مگر ایمان کے تقاضوں پر نہیں اترتے تھے. تو ذہن میں آیا تھا کہ یہ بات بتائیں کہ وہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کے کام کرتے ہیں اور لاسٹ میں دھوکہ کھا جاتے ہیں بیچارے, ایسے کون لوگ ہیں. لیکن حضرت مفتی صاحب علمی بیان کر رہے تھے, میرے ذہن میں بھی چند باتیں آئیں, میں وہ عرض کروں, اور میں نے اسی کے تعلق سے مختلف مقام سے چند آیتیں پڑھی ہیں. کوشش کروں گا میں 5-10 منٹ میں بات پوری کروں. ایک عام جوان کو اشکال ہوتا ہے, اور جوان کو کیا ہے, بہت زیادہ جو لوگ گھر بیٹھے مطالعہ کرتے رہتے ہیں
और अब तो हर आदमी की जेब में शैतान है, शैतान के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं है। हर किस्म के बयानात सुनते रहते हैं, इधर से सुने उधर से सुने, रत्वो या जो बला परचून की मिली। अब मार्केट में तो शराब भी बिक रहा है, परफ्यूम भी बिक रही है, जो माल बिक रहा है तो सब उठा करके लाते रहे, कुछ दिमाग में डाला कुछ पेट में डाल दिया। तो ये जो मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें सुनते रहते हैं, अक्सर उनको ये इश्काल होता है और वो पूछते भी हैं बहुत दफ़ा। आपसे भी बहुत लोगों ने पूछा होगा कि हम तो परेशान हो गए, मुख्तलिफ झगड़े हैं लोगों के। हर एक पार्टी कुरान पेश करती है, हदीस पेश करती है, हर पार्टी अपने आप को कहती है कि हम आग पर हैं और हम चलते फिरते जन्नती हैं और बाकी सारे जहन्नमी हैं। हम करें तो करें क्या? ये पहला फलसफा जो है ये शैतान का धोखे का घर। भाई ये शोर कैसा है? अगर आपको नहीं सुनना तो कम से कम इनको कहो यार तरस करो सुनने वालों पर, चुप तो बैठो, शोर मचा रहे हंगामा। तो ये पहला धोखा लगता है, आदमी सोचता है कि भाई इतनी पार्टियां बन गई, मैं करूं तो करूं क्या? और उसमें कई सारे लोग तो घरों के दरवाजे बंद करके बैठ गए, उन्होंने कहा कि भाई छोड़ो दफा करो, हम ना इधर जाएंगे ना उधर जाएंगे, ये झगड़े मौलवियों के हम करें क्या। और कई लोग ये समझते हैं कि हम ऐसे ही बख्शे बख्शाए हैं, कहते कम से कम हम फितने में तो नहीं गए। कुरान पाक ने जन्नतियों और जहन्नमियों का मंजर पेश किया और जहन्नमियों की एक लड़ाई पेश की और एक मकाम पर फरमाया इन ज़ालिक तख़ासम अहलुल हक, और सुनो ये जहन्नमियों की लड़ाई बिल्कुल बरहक है, ऐसे झगड़ा होगा। किसका झगड़ा होगा? गुमराह करने वालों का और गुमराह होने वालों का। वो लोग जो गुमराह होंगे वो उनको कहेंगे जो गुमराह करते थे तुमने हमको गुमराह किया, और जो गुमराह करने वाले थे वो कहेंगे अच्छा नहनु सददनाकुम कि हमने तुमको गुमराह किया, बाद इज्जाकुम अलहुदा जब तुम्हारे पास हिदायत आ गई थी हमने गुमराह किया, हमारे पास कोई ताकत थी तुम जबरदस्ती हमारे पीछे चलते थे। फिर ये कहेंगे नहीं बल तातूनना बिल यमीन, तुम सवेरे शाम आते थे, ताकत से हमें डराते भी थे, जबान की ताकत से भी कायल करते थे, तुमने नहीं गुमराह किया तो और तुम्हारे बाप ने गुमराह किया, तुमने हमको गुमराह किया। दोनों तबकों की लड़ाई लगेगी, आपस में गालियां शालियां देंगे। उसके बाद जो गुमराह होने वाले हैं वो अल्लाह से दुआ करेंगे, قالوا ربنا هؤلاء اضلونا, ए खुदा ये बदबخت लोग हैं इन्होंने हमको गुमराह किया है, فآتيهم ضعفا من العذاب, इनको डबल सजा दे। और बिल्कुल हर आदमी का दिमाग कहता है कि इनको तो डबल सजा मिलनी चाहिए कि ये बदबخت खुद भी गुमराह हुए और दूसरों को भी ले डूबे, इतने बड़े बेईमान, इतना धोखा दिया, कुरान और हदीस पढ़ते रहे और लोगों को आयतें सुना सुना करके धोखा दे गए, इनको तो डबल अजाब मिलना चाहिए। बिल्कुल लगता है कि ये नहीं लगता है, मगर अल्लाह ताला का जवाब सुनो, अल्लाह ताला क्या जवाब देता है, फरमाया लिकुल्लिन ज़िफ़ुन वलाकिन ला तालमून, सबको डबल मिलेगा, तुमको भी डबल और इनको भी डबल, वलाकिन ला तालमून, और डबल सजा सबको हो रही है मगर तुम्हें पता नहीं है। आदमी हैरान, जिन्होंने गुमराह किया उनको तो डबल सजा मिली, इन गुमराह होने वाले बेचारे बेवकूफों को क्यों डबल सजा मिली, इनको क्यों? बड़े समझने की बात है, बहुत सारे लोग इसी बेवकूफों की जन्नत में घूम रहे हैं। वो कहते हैं हम तो सीधे सादे लोग हैं, हम तो ऐसे ही बख्शे बख्शा है, हम कहेंगे हमें पता ही नहीं था। फरमाया उनको डबल इसलिए मिलेगी कि वो खुद डूबे और तुमको भी लेकर डूबे, और तुमको डबल सजा इसलिए मिली कि मैंने अकल सबको बराबर दी, दिमाग सबको बराबर दिया, सोचने और समझने की ताकत सबको दी, आंखें दी, कान दी, दिए नाक दिया, दिमाग दिया, जिस तरह जाहिर का निज़ाम सबको दिया इस तरह अंदर का निज़ाम सबको दिया। ये लोग इतने होशियार कि तुमको गुमराह करते रहे तो तुम इनके हाथों लुटते क्यों रहे? तुमने खुद क्यों नहीं सोचा? ये तो बड़ा अहम मसला है, क्यों नहीं सोच सके तुम? दुनिया के बारे में बड़े चालाक थे, कोई दुकानदार नहीं कहता कि ये दुकानदार मुझे बेवकूफ़ बना गया, कोई गाहक नहीं कहता है कि मुझे दुकानदार बेवकूफ़ बना गया, कोई अफसर नहीं कहता है कि मुझे मातहत बेवकूफ़ बना गए और मुझसे गलत साइन करा गए, तो मैं क्या करूं जी, मेरी क्या गलती है इसमें, मुझसे गलती से साइन कराए गए, उसके बावजूद उसको सजा मिलती है। फरमाया तो तुम मेरी अदालत को ऐसे ही समझ रहे हो, तुम्हें भी डबल सजा मिलेगी। क्यों?
क्यों तुम इनके हाथ लुट गए, क्यों नहीं गौर किया, क्यों नहीं समझा, दुनिया की बातें समझते थे, आखिरत का तुम्हें कोई फिक्र ही नहीं था। इससे मालूम हुआ हर आदमी की ये जिम्मेदारी है कि वो हक को पहचाने और फिर उस हक के ऊपर चले। और अगर वो ये कहे कि मुझे मौलवियों ने गुमराह कर दिया, अल्लाह के यहाँ ये उजर चलने वाला नहीं है। बहुत सारे बेवकूफ लोग यही सोचते रहते हैं कि शायद ये उजर हमारा अल्लाह के यहाँ चल जाएगा। अब दूसरा मरहला आया कि हर आदमी हक की तलाश में निकला, तो क्या हर आदमी को हक मिल जाएगा? तो कुरान से पूछो, मुझे मेरी इज्जत की कसम, जो मेरे लिए मेहनत करेंगे और हक मालूम करना चाहेंगे कि सच है क्या और हकीकत है क्या, लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम जरूर बिज़रूर उनको अपने रास्ते दिखाएंगे। लोग कहते हैं कि हम भी तलाश में हैं मगर दीन पर अमल के लिए कोई रास्ता नहीं मिलता। फरमाया झूठ बोल रहा है, एक नहीं कई कई राहें दिखाएंगे। और पूरी इंसानियत की तारीख इस बात की गवाह है कि जिसने दीन पर चलना चाहा और जिसने दीन के लिए मेहनत की उसको जरूर बिज़रूर हिदायत मिलकर रहती है। लेकिन इसमें थोड़ी सी तफसील है, वो भी समझ लें। वो दिल से मेहनत करे और वो तड़प करे और वो तलाश करे इसको दिल से। और ये दिल की तलब और तड़प क्या चीज है इसको समझने के लिए जरा दिमाग की खिड़की खोलो, जरा मोटी बड़ी बात है। आप मैं गौर कीजिए, हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं अबू तालिब, और अबू तालिब ने चचा होने का कितना हक अदा किया। एक अरबी राइटर ने लिखा कि कायनात ने आज तक आसमान की आंख ने न ऐसा चाचा देखा जिसने चाचे होने का ऐसा हक अदा किया, और ऐसा किसी ने भतीजा भी नहीं देखा कि जिसने चाचे का ऐसा एहतराम कर दिया हो और उसके लिए उसके सारे हुकूक पूरे कर दिए हों। अबू तालिब ने क्या क्या नहीं किया, आपके लिए घर छोड़ा, आपके लिए रिश्तेदारों को छोड़ा, आपके लिए सारे मक्का वालों से दुश्मनी मोल ली, यहाँ तक कि मक्का वालों ने धमकी दी कि आप बीच में से हट जाओ वरना लाशों के ढेर लग जाएंगे। तो अबू तालिब ने इतनी लंबी नात लिखी और उसका आखिरी शेर है कि कसम है मुझे उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, मैं अपने बेटों और बहुओं और बेटियों की लाशों के ढेर लगा दूंगा, लेकिन जब तक मुझ में मेरे दम में दम है मैं मोहम्मद तक तुमको नहीं पहुंचने दूंगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं जिंदा रहूं और तुम मेरे भतीजे तक पहुंच जाओ, ये मुमकिन नहीं है। इस तमाम के बावजूद चाचा को हिदायत नहीं नसीब हुई, और मेरे और आपके आका हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी मौके पर सख्त गमगीन और परेशान हैं कि मेरे चाचे ने मेरे साथ इतना अच्छा सलूक किया, फिर वो कैसा मंजर होगा और मैं उसको कैसे देख सकूंगा जब महशर के मैदान में मेरे सामने मेरे चाचे को घसीट कर जहन्नम में डाला जाएगा। आप परेशान हैं, अल्लाह की तरफ से हुक्म आ गया, आप दुआ नहीं मांग सकते हैं। मा कान लिल्मुमिनीन अन यस्तगफिरू लिल्मुशरिकीन, मुसलमान के लिए जायज नहीं, वलन नबी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जायज नहीं, अन यस्तगफिरू लिल्मुशरिकीन कि वो मुशरिकों के लिए दुआ करें, दुआ की भी इजाजत नहीं। आप परेशान, मैंने इतनी कोशिश की इसको हिदायत क्यों नहीं मिली। फरमाया हाँ, ये एक मौका आता है, नूह अलैहिस्सलाम की तमाम कोशिशों के बावजूद कनान को हिदायत नहीं मिली, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तमाम कोशिशों और दुआओं के बावजूद आज़र को हिदायत नहीं मिली, तो अब आपकी कोशिशों के बावजूद और आपकी मेहनतों के बावजूद भी अबू तालिब को हिदायत नहीं मिली। क्यों? फरमाया इसलिए कि आप किसी को हिदायत दे दें ये आपके इख्तियार में नहीं है। आप किसी को हिदायत दें अपनी मर्जी से, जिसको चाहे उसको हिदायत मिल जाए, फरमाया ये नहीं हो सकता है। वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, अल्लाह जिसको चाहता है उसको हिदायत देता है। तो फिर सवाल खड़ा हो गया, अल्लाह किसको हिदायत देता है? व यहदी इलैहि मन अनाब, अल्लाह उसको हिदायत देता है जो हिदायत के रास्ते की तरफ आना चाहता है। अबू तालिब के लिए आप भी दुआएं कर रहे हैं और अबू तालिब आपका साथ भी दे रहा है, मगर हिदायत पर आने की उसकी तड़प नहीं है, हिदायत के लिए उसकी तलब नहीं है। वह हुआ आलम बिल मुहतदीन, और आप क्यों नहीं हिदायत दे सकते हैं किसी को? फरमा आप तो आए हैं हिदायत देने के लिए, आप क्यों नहीं दे सकते?
وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُحْتَدِينَ, اس لیے کہ ہدایت کے لیے ضابطہ ہے اس کو ملے گی جو ہدایت کو طلب کرے گا, اور ہدایت کی طلب کس کے اندر ہے یہ آپ کو معلوم نہیں ہے. اور یہ عجیب بات ہے, ہدایت کی طلب کس کے اندر ہے؟ فرمایا ابو طالب آپ کا ساتھ دے رہا ہے مگر اس کے اندر ہدایت کی طلب نہیں ہے. اس کے مقابلے میں عمر آپ کو قتل کرنے کے لیے جا رہے ہیں مگر ہدایت کی طلب ہے, اور بالکل اس کے لیے بڑے مضبوط دلائل موجود ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہدایت کی طلب تھی, تڑپ تھی, پریشان تھے, یہ چکر کیا ہے, مجھے سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا ہے. اور لمبی بات نہیں کر سکتا ہوں, آپ بھی تھکے ہوئے اور وقت بھی بہت ہو گیا. لوگوں نے کسی موقع پر کہا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورۃ طٰہٰ پڑھی اور ہدایت نصیب ہو گئی. انہوں نے فرمایا نہ, ایک مرتبہ میں سفر سے واپس آیا تھا اور اچانک میرے دل میں خیال آیا کہ یہ کیا پنگا ہو گیا ہے مکہ کے اندر, گھر گھر کے اندر جھگڑا ہے. پھر میں نے سوچا کوئی مسئلہ تو ضرور ہے, کوئی چکر تو ضرور ہے, ہو سکتا ہے دو راستے تو صحیح نہیں ہو سکتے, یہ بھی ممکن ہے کہ ہمارا راستہ غلط ہو. کہتے ہیں کہ میں پھر اس بات کی جانچ کے لیے بیت اللہ گیا اور میں اپنے مالک سے مانگنے لگا کہ مجھے بھی پتا چلے یہ مسئلہ ہے کیا. پھر میرے دل میں آیا کہ آج میں ذرا غور سے سنتا ہوں کہ یہ پڑھتے کیا ہیں, تو میں بیت اللہ کی دیوار اور بیت اللہ کے پردے کے بیچ میں چھپ گیا تاکہ وہ مجھے دیکھ نہ سکیں, اور انتظار میں ساری رات کھڑا رہا, یہاں تک کہ جس وقت میں میرے اور آپ کے آقا حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم آتے تھے, آپ تشریف لائے اور آپ نے جو تہجد کی نماز شروع کی اور سورہ الحاقہ پڑھنی شروع کی, حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اس دن میرا دماغ ٹوٹ گیا تھا اور میں سمجھ گیا تھا کہ کوئی مسئلہ تو ضرور ہے, کچھ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے. اس دن سے دل میں تڑپ پیدا ہو گئی تھی, اور اس کی میں بہت مثالیں پیش کروں مگر موقع نہیں. وہ لوگ جو آپ کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں اور خوب آپ کو جانتے ہیں مگر ہدایت کی طلب نہیں ہے, ان کو ہدایت نہیں نصیب ہوتی ہے, مگر اس کے باوجود وہ آدمی جس نے غزوہ احد میں پوری جنگ کا پانسا پلٹ دیا اور 70 صحابہ کی شہادت کا باعث بنے اور پوری جنگ کا نقشہ بدلنے کے ذمہ دار بن گئے ظاہری طور پر, خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اتنا کیا انہوں نے مگر اس کے باوجود اندر سے تڑپ ہے کہ کوئی مسئلہ ضرور ہے. بس وہ ضد, وہ نفرت اور وہ آبا و اجداد کی تقلید, وہ ذرا راستے میں اٹکن بنی ہوئی تھی, ورنہ اندر سے تڑپ تھی. جس کو تڑپ تھی اس کو ہدایت مل کر کے رہی. اور قرآن پاک نے کہا کہ یہ دیر کیوں لگ رہی ہے, ابھی ان ظالموں کو سزا کیوں نہیں مل رہی؟ فرمایا بس تھوڑا سا مسئلہ باقی ہے. کون سا مسئلہ باقی ہے؟ ذرا بادل چھٹ جائیں اور سورج سامنے آ جائیں, ہدایت کی روشنی کھل جائیں, اور جن پر بات پکی ہونی ہے کہ ان کو پکا جہنم میں جانا ہی جانا ہے, وہ لوگ الگ ہو جائیں, اور جو ابھی کچھ شک اور شبے میں ہیں ان لوگوں کا مسئلہ کلیئر ہو جائے, پھر ان کو سزا مل جائے گی. اور جیسا ان کا مسئلہ کلیئر ہوتا گیا وہ سب کے سب ایمان لاتے چلے گئے. اب وہ پہلی بات دوبارہ بھول نہ جائیں, یہ عذر کرنا کہ لوگوں نے ہم کو گمراہ کر دیا, اللہ کے ہاں چلنے والا نہیں. دوسری بات یہ کہ جو ہدایت کی طلب کرے گا اس کو ہدایت مل کر رہے گی, اور نئی وقت ساتھ دیتا ہے. میں آپ کو بتاتا, ایک ایسا انسان جس کے 100 کلومیٹر شمال میں, 100 کلومیٹر جنوب میں, 100 کلومیٹر مشرق میں, 100 کلومیٹر مغرب میں کوئی کلمہ پڑھنے والا نہیں, اس کو ہدایت نصیب ہو رہی ہے. کتنے لوگ ہیں اس وقت میں بھی ہدایت ان کو نصیب ہوئی اور قیامت تک ہوتی رہے گی. اور قرآن پاک نے کہا سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. مولویوں کی تقریروں کی ضرورت نہیں, یہ ایک الگ مسئلہ ہے. میں خود کائنات کے اندر ایسی نشانیاں ظاہر کروں گا, ایسے حالات نمودار کروں گا, ایسے کرشمے سامنے آئیں گے, اور خود انسانوں کے اندر ایسی باتیں ظاہر ہوں گی. حتی یتبین لہم انہ الحق, یہاں تک کہ انسان اس یقین کے ساتھ مرے گا, اگر کوئی بے دینی پر مر رہا ہے وہ اس یقین کے ساتھ مرے گا کہ میں جھوٹ پر تھا اس لیے مر رہا, جھوٹ پر مر رہا ہوں, میں گمراہ مر رہا ہوں. اور جو ایمان پر جائے گا وہ اس پختہ یقین کے ساتھ جائے گا کہ میں سچے دین پر تھا اور آج سچے دین پر مر رہا ہوں. سورہ انفال کا بھی پڑھیے,
और जब दसवां पारा शुरू होता है वहां से आगे पढ़िए, अल्लाह ताला ने उसके जो नक्शा खींचा, फरमाया अगर तुम पहले वक्त तय करते वो तो फिर क्या होता, लख्तलफ तुम फिल मियाद, तुम मुकर्रर वक्त पर ना पहुंचते, मगर मैं खींच कर लाया तुमको भी और उनको भी लाया। कुफर की मौत मरे वो इस पक्के यकीन के साथ मरे कि मैं जहन्नमी हूं, और जो ईमान पर मरे वो इस पुख्ता यकीन के साथ दुनिया से जाए कि मैं सच्चे दीन पर हूं। अगर मैं झूठा होता, अगर जरा सा भी कोई शक और शुबा होता तो बदर में मेरे जीतने के कोई हालात नहीं थे, सिर्फ अल्लाह ने मुझको जितवाया इसलिए कि मैं हक पर था। और वो मरे कि हमारे पास पूरे असबाब मौजूद थे जीतने के, मगर हम हार गए, और लात और उज्जा और हुवल सारे हमारी पुश्त पर हमारे अकीदे के मुताबिक खड़े थे लेकिन कोई नहीं था। कुरान पाक ने कहा कि ये इतने लोग मर गए, अगर हमारे उस दौर में भी हुए ताकि लोगों का कंसेप्ट क्लियर होता रहेगा। और जो आदमी ये कह रहा है कि मेरा कंसेप्ट क्लियर नहीं हो रहा है, वो धोखा दे रहा है, वो झूठ बोल रहा है। आखिरी एक बात सुने, सवाल ये है कि जो मुफ्ती साहब फरमा रहे थे ये फितने पैदा क्यों होते हैं, ये फितने पैदा होते नहीं, ये निजामे बारी ताला की तरफ से भी पैदा किए जाते हैं और इसी से खरे और खोटे की पहचान होती है। आखिर दज्जाल को भी तो अल्लाह ही भेजेगा, शयातीन भी तो अल्लाह ताला की कुदरत से पैदा हो रहे हैं, वो सब कुछ क्यों हो रहा है, ये दिखाने के लिए कि ईमान पक्का किसका और कच्चा किसका है। और ये आज नहीं हो रहा है, हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हुआ। आप अभी दुनिया में मौजूद हैं, मुसैलमा कज़्ज़ाब खड़ा हो गया, उसने कहा मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नबी मानता हूँ, मगर मैं कहता हूँ मैं भी नबी हूँ और उन पर भी वही आती है और मुझ पर भी वही आती है। एक लंबा किस्सा है, उसको इतनी बड़ी ताकत मिली, वो इतनी बड़ी ताकत क्यों मिली, अल्लाह के बगैर तो कोई दे नहीं सकता, यही साबित करना था। हजरत हबीब रजी अल्लाह तआला उसके यहाँ पहुंचे और गिरफ्तार हुए, और उसने क्या काम शुरू किया, उसने कहा कि तू मानता है मुझे खुदा का नबी, तो इन्होंने कहा कि मैं तो तुझे नहीं मान सकता हूँ, मुमकिन ही नहीं है। उन्होंने उसने कहा कि अभी तेरा नशा उतरेगा और तू देखता जाएगा। और फिर क्या किया, इंसान बयान नहीं कर सकता, सुन नहीं सकता, उसने उनके हाथ को यूं काटना शुरू किया, एक एक पीस काटता था, फिर पूछता था कि अब जवाब देगा, अब मुझे नबी मानेगा, और फिर इस तरह काटना शुरू किया, एक एक टुकड़ा किया, यहां तक कि जब तक उनकी जबान चलती रही उस आखिरी लम्हे तक वो कहते रहे कि तू झूठा है, सच्चे सिर्फ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। ये इसलिए होता है अल्लाह की तरफ से ऐसा हो रहा है, यानी एक अल्लाह ढील दे रहा है, ऊपर से बातिल की तरफ से कैसी मेहनत है। अगर आप वो थोड़ा सा अपने खिड़कियां खोलें और मुताला करें दुनिया के हालात का, कैसी कैसी मेहनतें हुई, सिर्फ मैं एक मेहनत सिर्फ कहता हूं, यहूदियों और ईसाइयों ने जो मेहनत की, पहले उन्होंने एक मेहनत की हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मुनाफिक पैदा करने की, मगर बात बनी नहीं। उसके बाद उन्होंने एक दूसरी मेहनत की, पढ़े लिखे लोग समझते होंगे जिनको मुस्तशरिक कहते थे, अपने लोगों को खड़ा करते थे, वो अपने आप को ईसाई कहते थे, वो अपने आप को यहूदी कहते थे, लेकिन उसके बाद वो जबरदस्त मेहनत करते थे दीन का इल्म हासिल करने के लिए, कुरान की तफसीर सीखने के लिए, अरबी सीखने के लिए, हदीस सीखने के लिए। हदीस और कुरान ये अलग, मैं कहता हूँ सिर्फ किरात, एक तजवीद का फन और किरात हासिल करने के लिए उनमें से बाज लोगों ने ऐसी मेहनत की है। मैं कह सकता हूं इस कुर्सी पर बैठकर इन उलमा की मौजूदगी में कि बाज लोगों ने ऐसी मेहनत की, हम किसी कारी को नहीं ऐसा पेश कर सकते उसने इतनी मेहनत की हो। मैं नहीं कह रहा हूं वो बड़े कारी, मगर मेहनत उन्होंने ऐसी की, इतनी किताबें लिखी, वो सब कुछ किस लिए लिखा, कुरान के तर्जमे लिखे, कुरान पाक की तफसीरें लिखी, कुरान पाक के अल्फाज की डिक्शनरियां तैयार की, हदीस के अल्फाज की डिक्शनरियां तैयार की, बल्कि कुछ काम तो उन्होंने ऐसे किए कि आज हमारा मुहद्दिस और हमारा मुफस्सिर उनकी किताबों का मोहताज है, कहीं ना कहीं जाकर उनकी किताबें उसको देखनी पड़ती हैं कि उनकी लिस्ट से जल्दी जल्दी ये चीज हम तलाश कर लें। इतनी मेहनत की, किस लिए उन्होंने मेहनत की, ये सब कुछ किस लिए करते थे कि एक बड़ी सी किताब लिखें और उसके बाद कहते थे कि देखो हम इंसाफ की बात कहते हैं, हमने ये तहकीक की और तहकीक करके हम इस नतीजे पर पहुंचे कि ये दीन सच्चा नहीं है, ये दीन झूठा है। कम से कम तकरीबन 500 साल तक उन्होंने ये मेहनतें की, लेकिन ये गाड़ी भी नहीं उनकी चली। उसके बाद मेरे पास इसके जाती तौर पर, मैं इसको कह सकता हूं मैं इसका आई विटनेस हूं,
मैं जाती तौर पर इसको जानता हूं। उन्होंने कहा, वो लोग तो कहते थे कि हम यहूदी और ईसाई हैं। फिर दूसरा मरहला उन्होंने कहा नहीं, अपने लोग पैदा करो मगर वो अपने आप को यहूदी और ईसाई ना कहें, वो अपने आप को मुहद्दिस कहें, मुफक्किर कहें, फकीह कहें, मुसलमान कहें, मगर फिर इस्लाम की जड़ें काटते रहें, अंदर अंदर इस्लाम की जड़ें काटें। मगर ये तहरीक भी उनकी नाकाम हो गई। उन्होंने कहा यार ये भी चली नहीं बात। उसके बाद फिर शैतान रुश्दी और तस्लीमा नसरीन जैसे लोग पैदा करने की उन्होंने कोशिश की। उन्होंने कहा कि नहीं, इन्हीं में से पैदा करो जो इन्हीं में पैदा हूं, और फिर इनके नबी को गालियां दे, फिर कुरान को गालियां दे, फिर अल्लाह को गालियां दे, फिर दीन के ऐब निकालें। लेकिन देखा कि वो बात भी बनी नहीं, तो उन्होंने कहा कि नहीं, इससे बढ़कर के मेहनत करो कि इन्हीं के बीच में नबी पैदा करो, और जो इनके बीच में बुजुर्ग भी मशहूर हों, इन्हीं के खानदान के हों, इन्हीं की बिरादरी के लोग हों, लेकिन उनको पैसों से खरीदो, इसलिए कि हर चीज पैसे पर बिकती है। हमारे एक पंजाबी शायर ने पैसे की तारीफ करनी शुरू की कि पैसे पर कौन कौन बिकता है। किसी वक्त में शोरश काश्मीरी ने भी कहा था, मुफ्तियों ने माल जादू से हलाला कर लिया। किसी मुफ्ती ने पैसे खा के फतवा दे दिया, उसने कहा कि ये भी बिके। फिर उसने वो बिकने के ऊपर लिखा कौन कौन बिकता है। वो हमारे पंजाबी शायर ने कहा कि मुझे तो ये लगा कि पैसा तो महशर में भी पैसा ही चल रहा है। कहते हैं ऐपर हशर विच भी मददगार पैसा, मुझे लगता है कि वहां पर भी पैसा काम आ रहा है, कि जो यहां पैसा देकर गया वो पैसा वहां काम आ रहा है। इन्होंने कहा पैसे से तो सारे काम चलते हैं, तो जब हर चीज खरीदी जा सकती है तो क्या मुल्ला नहीं पैसे के ऊपर खरीदा जा सकता? मुल्ला नहीं बिकता है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ऐसे मलाड़े और ऐसे मुनाफिक तो क़यामत तक पैदा होते रहेंगे। मेरे और आपके आका हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई तरबियत करने वाला था? मगर उसके बावजूद आए 1,000 को लेकर के चले हैं, कितने मुनाफिक निकले उनमें से? 300 मुनाफिक निकल गए उनमें से। तो जब वहां निकल सकते हैं तो यहां नहीं निकल सकते हैं? आज इसके लिए कितनी मेहनत है, शायद वो बात आप मुफ्ती साहब वहां तक नहीं पहुंच पाए और आप समझे नहीं कितनी मेहनत है कि इनके अकीदे को में तजलजुल पैदा करो। और कादियानी मर गया बेईमान, उसको आप कौन पूछता है? आज तो हर गली में कादियानी, हर चौक पे कादियानी, हर नुक्कड़ पर एक मेहंदी खड़ा हुआ है। सिर्फ ईरान में गुज़श्ता साल कितने लोगों ने मेहंदी होने का दावा किया, जिनको हुकूमत ने गिरफ्तार किया और जेलों में बंद किया, उनकी लिस्ट भी अभी पीछे छपी पिछले साल की, 121 लोग बनते हैं। और आपकी इस रियासत में कितने लोग पर तोल रहे हैं कि ये बड़ा सस्ता सौदा है, और मुल्क में कितने हैं और उनमें से बड़ा तबका है जो अपने पीछे एक उम्मत रखता है, एक बड़ी तादाद है, उनका अपना तबका है। बल्कि जलालुद्दीन अकबर के जमाने में, अकबर के जमाने में मोहम्मद जौनपुरी होता था। अभी मैं हैदराबाद गया और बेंगलोर उस इलाके में साउथ में गया, वहां मुझे मालूम हुआ कि मोहम्मद जौनपुरी के लोग भी अभी मौजूद हैं कहीं कहीं। तो ये तो मेहनत है, और ऐसे लोग तो पैदा होते रहेंगे, ये तो कोई नई बात नहीं है, और यही इस दीन के सच्चे होने की निशानी है। अल्लाहु अकबर। आप गौर करें इस वक्त में हम किस कहां खड़े हुए हैं, हम वहां खड़े हैं, न जमीन अपनी न फलक अपना, ऐसा लग रहा है जमीन भी दुश्मन फलक भी दुश्मन, जमाना हमसे हुआ है बदजन, कुछ है ही नहीं हमारे पास। मगर उस तमाम के बावजूद हैं, सारी दुनिया ताकत लगा रही है, सब कुछ हला रही है, सब कुछ लगा रही है, लेकिन मिटता नहीं नामो निशान हमारा, ईमान फिर भी जिंदा उसी तरह खड़ा, और क्यामत तक इसी तरह होता रहेगा। आप हजरात ने शायद नहीं मुताला किया, हर दौर में ये ईसा पैदा होते रहे, हर दौर में ये मेहंदी पैदा होते रहे। ये वो हजरत ईसा नहीं कह रहा हूं, ये इस तरह के, क्या बताऊं, मुझे कश्मीरी नहीं आती। हमारे यहाँ कहते हैं जो घास का वो उसका गाय का बच्चा बनाते हैं ना, उसके चमड़े में घास भर के, उसको हम कहते हैं खड़ बच्चा। और उसी से जिसके दिमाग में इल्म हो वो तो मुल्ला होता है, और बदमाश हो तो उसको कहते हैं खड़ मुल्ला। उसी से जो फैसले करता है वो होता है पंच, और जो बदमाशियां करता है उसको बोलते हैं खड़ पंच। और मैं कहता हूं ये खड़ ईसा, ये तो क़यामत तक पैदा होते रहेंगे हर दौर के अंदर। लेकिन ये कैसे मरते हैं? रब्बे काबा की कसम, आप देखो सल्तनत अब्बासिया, खिलाफत अब्बासिया के आखिरी दौर में, उस वक्त में भी हर गली के अंदर एक फिरका नजर आता है, हर इलाके में एक मेहंदी पैदा, हर इलाके में एक आदमी नबूवत का दावा कर रहा है, मगर वो सब के सब कैसे मर गए? जैसे सावन के कीड़े। आज उनमें से कितने फिरके हैं कि मैं बताऊंगा ये फिरका, तो लोग हैरान होंगे कि ये भी कोई फिरका था, ये भी कोई जमात होती थी,
इसी तरह ये भी मरते जाएंगे सावन के कीड़ों की तरह। मसला इसमें क्या है, अल्लाह ये क्यों करता है, ऐसे हालात पेश क्यों आते हैं उम्मत में उस तबके को निखारने के लिए जो कल क्यामत के दिन खड़ा हो जाए और वो कहे कि परवरदिगार तूने पहले दिन वादा किया था, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने कुरान उतारा है हम इसकी हिफाजत करेंगे, और चैलेंज कर रहा हूं पूरी दुनिया को कोई इसको बदल करके दिखाए, क़यामत तक कोई नहीं बदल सकेगा। ला यातीहिल बातिलु मिन बैन यदैही वला मिन खल्फिही तंज़ीलुम मिन हकीमिन हमीद, इसके अल्फाज को कोई बदल सके, फरमाया कतन नहीं, इसके अल्फाज तो अल्फाज, लिखने का जो स्टाइल है उसको भी कोई क़यामत तक नहीं बदल सकेगा, बोलने का जो तरीका है पढ़ने का उसको नहीं कोई बदल सकता है। और कोई कहे मैं इसके मानी को बदल दूं, फरमाया कोई सामने से आए और वो कहे कि मैं कुरान को बदल दूंगा, ला यातीहिल बातिलु मिन बैन यदैही, और कोई पीछे से चुपके से आए, एक तो कादियानी बदनाम हो गया, हर गली में कादियानी है, क्या क्या नहीं हुआ कुरान के लिए, क्या क्या लोगों ने नहीं किया, वो मैं लिस्ट नहीं सुनाना चाहता हूं। कुछ पीछे से आएंगे चुपके से, दीमक की तरह चाटने की कोशिश करेंगे, दीमक समझते हो ना, वो कीड़ा जो लकड़ी को खा जाता है, लकड़ी को एक तो वो आरा लेकर लोग जाते हैं, उसको तो गार्ड रोकेगा, फॉरेस्टर रोकेगा, दीमक को कौन रोकेगा, ये पीछे से दीमक की तरह चाटने वाले भी आएंगे, ला यातीहिल बातिलु मिन बैन यदैही, आगे से भी कोई नहीं आएगा, पीछे से भी कोई नहीं आएगा, लेकिन मैं दिखाना क्या चाहता हूं, ये सब कुछ होगा, ये कोशिशें होंगी मगर फिर नाकाम होंगे। दो बातें, एक तो ये मैं अपनी ताकत का इजहार करना चाहता हूं कि इनको पूरी ताकत देता हूं, अल्लाह का निजाम ये नहीं है कि वो दुश्मन से हथियार छीन ले, फिरौन के पास पूरी ताकत रहने दी, कारून के पास पूरी दौलत रहने दी, नमरूद के पास पूरी सल्तनत रहने दी, हमान के पास पूरी वजारत रहने दी, लेकिन उस तमाम के वो फौज उसके पास, ताकत उसके पास, अल्लाह ने उससे कुछ नहीं लिया, लेकिन जब ज्यादा अकड़ गए फाखज़नाहुम फनबज़नाहुम फिल यम, अब को उठाया, उठाकर फेंक दिया समुद्र में, जाओ खत्म हो गए, मर गया मरदूद, नफात्या न दुरूद फजअलना अलैहिम लाना, और पीछे उनके लानत लगा दी। अब क़यामत तक जो फिरौन का नाम लेगा वो उस पर लानत भेजेगा, कोई उसका नाम इज्जत और एहतराम से नहीं लेगा, यहां तक कि कोई काफिर भी उसका नाम इज्जत से नहीं लेगा। ये मैं ताकत दिखाना चाहता हूं, ये कोशिशें होंगी मगर नाकाम होंगी। और दूसरा क्या दिखाना चाहता हूं, अल्लाह अपने दीन का हामी और नासिर है, अल्लाह अपने दीन की हिफाजत कर सकता है, लेकिन वो देखना चाहता है कि मेरे दीन के नाम लेने वाले क्या करते हैं, वो क्या कुर्बानियां देते हैं, क्या वो खालिद की कुर्बानी का मोहताज है, क्या वो हजरत हमजा की कुर्बानी का मोहताज है, क्या वो सहाबा की कुर्बानियों का मोहताज था, नहीं था, लेकिन वो दिखाना चाहता था कि ये भी कैसा तबका है, अल्लाहु अकबर, दीन के ऊपर किस तरह एक एक चीज को कुर्बान करते हैं, ये दिखाना है कि एक तबका इस तरह का भी पैदा होता रहेगा और क्यामत तक पैदा होगा, क्यामत तक। यहूदियत के साथ भी ये हुआ, उनके लिए भी इस तरह लोग खड़े हुए, ईसाइयत के लिए भी खड़े हुए, मगर वो सब के सब डूब गए। इस उम्मत के लिए वादा है, ला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती अलल हक़, एक तबका हक के ऊपर क़यामत तक रहेगा, डटा रहेगा, और वो हक को दांतों से, अज़्ज़ु अलैहा बिन नवाजिज़, दांतों से पकड़ कर रखेगा, दीन के साथ कोई समझौता नहीं करेगा, बेदीनी के साथ कोई माफकत नहीं करेगा, किसी बात के ऊपर, जरा सी बात के ऊपर भी बेदीनी पर सुलह नहीं करेगा, वो जान की, माल की, सब चीजों की कुर्बानी दे सकेगा, मगर उसके बावजूद दीन के, बेदीनी के साथ समझौता नहीं करेगा, ये क़यामत तक तबका पैदा होगा। दो तीन बातें समझ में आ गई, एक ये कि दीन भी क़यामत तक महफूज रहेगा, ये तबका भी क़यामत तक महफूज होगा, पैदा होता रहेगा, बस अल्लाह से भीख मांगनी है कि अल्लाह हमको भी इसके किसी खाते में शामिल फरमा ले, कहीं ना कहीं हम भी खड़े रहें कि जब क़यामत के दिन कहा जाए कि जब दज्जाल निकले थे और बेईमान निकले थे और दीन के लिए इस तरह के लोग निकले थे जो अपनी सियासत की रोटियां सेक रहे थे और दो दो पैसों के लिए बिक रहे थे और लोगों को झूठे फतवे दे रहे थे, ऐसे वक्त में तुमने क्या किया, तुम क्या करते रहे, किसने मेरे दीन के लिए कुर्बानी दी, बस यही दिखाना मकसद है। और हमारी जरूरत है कि हम अल्लाह से भीख मांगे कि अल्लाह हमको इस तबके के साथ रखे जो दीन के लिए कुर्बानियां दे, जो झुक ना जाए,
जो बिक ना जाए, जो गलत फतवे भी ना दे और बेदीनी के साथ कभी समझौता ना करे, और अल्लाह ताला हमें इनके साथ रखे और हमसे भी कोई कुर्बानी ले ले, बस इसकी जरूरत है। इसी के लिए कोशिश और इसी के लिए मेहनत है। इसलिए कि वमा लिल इंसान इल्ला मा सआ, दीन की हिफाजत तो अल्लाह करेगा मगर मिलेगा किसको? फरमाया जो मेहनत करेगा। कद अफलह मन तज़क्का, वो कामयाब होगा जो मेहनत करेगा, अपने आप की सफाई करेगा। जो मेहनत करेगा मिलेगा उसी को। दीन की हिफाजत तो अल्लाह ने करनी है और क़यामत तक होगी, और इस तरह की जितनी कोशिशें सब की सब 100% नाकाम होंगी, मगर जन्नत के लिए उसी के लिए वादा है जो इसके लिए मेहनत करेगा। अल्लाह मुझे और आपको इसके लिए कबूल फरमाए और आज की इस मजलिस को आपके कबूल फरमाए। दुआ किसी और को कह दो। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد